हर कविता आत्मकथा नहीं होती। कुछ कविताएं समाज की ऐसी पीड़ाओं से जन्म लेती हैं जिन्हें शायद कभी चीखने का मौका भी ना मिला हो। मैं प्रकृति पर कविता लिखने बैठी थी, लेकिन पता नहीं अचानक से मेरे शब्द, भाव, कलम सब किसी और की पीड़ा की ओर मुड़ गए और इसने प्रकृति की जगह पति पत्नी के रिश्ते की एक ऐसी कहानी लिख दी जिसे शायद आज भी कई आवाज़ें भूल नहीं पाती। पति। घर वालों ने कहा, जब तुम बड़ी हो जाओगी, ससुराल जाओगी, सबको हमारे जैसा पाओगी। जब ससुराल में रखा मैंने पहला कदम, हृदय था मेरा बहुत प्रसन्न, क्योंकि अनजान था इस बात से मेरा मन कि मुझे लेना होगा पुनर्जन्म। घर वालों ने कहा, तुम्हारा होने वाला घरवाला तुम्हारा साथ निभाएगा, तुम्हें बुरी नज़र से बचाएगा। तुम रूठ जाओगी कभी तो चांद तारे लाकर तुम्हें मनाए। पर सोचा नहीं था मैंने कभी कि रूठ गए वो मुझसे यदि, तो इस हद तक गुजर जाएंगे कि मेरी ज़िंदगी एक कैदी की तरह बनाएंगे। मुझे तो रूठने का मौका ही ना मिला, क्योंकि उन्हें जो मनाना था, मेरा भी है मायका, इस बात को समझाना था। क्या गलती है मेरी, सोचा पूछूंगी तो बताएंगे, दोबारा ऐसा ना करूं समझाएंगे। क्या गलती है मेरी, मैंने गलती से पूछा एक बार, तो उन्हें लगा मैंने कर दी अपनी हद पार। सहती रही हर शारीरिक वार, मानसिक अत्याचार, छोड़े नहीं अपने संस्कार। सोचा जैसा भी हो चाहे परिवार, मेरे लिए तो है मेरा संसार। उनके माँ बाप को दिया अपनों से भी ज़्यादा प्यार। अपनों से मिलने भी गई एक बार तो आसानी से कह दिया, उनका नहीं है अब तुम पर कोई अधिकार। क्या इससे बड़ा हो सकता है माँ बाप के लिए कोई तिरस्कार। सहती रही हर शारीरिक वार, मानसिक अत्याचार, नम्र रखा अपना व्यवहार, तोड़े नहीं अपने संस्कार। सहती रही सब सीता बनकर, सहती रही सब सीता बनकर, पर ध्यान न दिया कभी इस बात पर कि सीता थी राम संग सहज स्वभाव वाली, किंतु रावण को थी तिनके मात्र से नष्ट कर देने वाली। जब दुष्ट रावण ने माँ पर कुदृष्टि डाली, तो माँ ने पूरी लंका की ईंट से ईंट बजा डाली। याद आया श्री कृष्ण का ज्ञान कि अत्याचार करने वाले से ज़्यादा सहने वाले को पापी जान। समझी बहुत देर बाद कि पति वो नहीं जो तुम्हें सिंदूर मंगलसूत्र पहनाता है। पति वो नहीं जो तुम्हारे साथ साथ फेरे लगाता है। पति वो है जो फेरों के समय लिए गए वचनों को निभाता है। वो तुम्हें डराता नहीं, निडरता सिखाता है। वो तुम्हें दुख देकर लाचार नहीं बनाता, दुख सुख में तुम्हारा साथ निभाता है। तब समझी कि भूल गई थी मैं अपने संस्कार। मैंने सहा था अत्याचार, उनका हर व्यवहार हर वार मैंने किया था स्वीकार। भूल गई इस भूल को जान, ठाना मैंने अब न सहूंगी अपना अपमान, क्योंकि यही है सच्चे संस्कार। कभी न सहना अत्याचार, सदैव करना बुराई का तिरस्कार, और यही सिखाता है कविता का सार। धन्यवाद।